Chapter 1 Nature and Scope of Management. Dear students, आज आमे मैनेजमेंट रे नेचर एंड स्कोप ऑफ मैनेजमेंट तो प्रथम चैप्टर पढ़िबा. सो फास्ट आमे इंट्रोडक्शन फास्ट पढ़िबा. आसो an organization is a set of people working together to achieve common goals. An organization गोटे संगठन गोटे संघ इज ए सेट ऑफ पीपुल गोटे लोक मानकर सेट जी वर्किंग टुगेदर एकाठी काम करते टू अचीव कॉमन गोल्स कॉमन गोल को अचीव करने. नो ऑर्गेनाइजेशन कैन रन सक्सेसफुली अनलेस देयर इज समवन टू मैनेज इट्स एक्टिविटी. कौन सी ऑर्गेनाइजेशन कैन रन कर सक्सेसफुली भाव सफलतार सहित अनलेस जदि देयर इज समवन टू मैनेज इट्स एक्टिविटी. जदि सेठारे जड़े कहीं जदि सेठार एक्टिविटी को मैनेज करने जदि नथिबो ताहले ऑर्गेनाइजेशनटा सक्सेसफुली रन करि परिबो नै. इट इज नॉट डिफिकल्ट टू रियलाइज द consequence. It is not difficult to realize the consequence of a situation in which an organized group has management at all. It is not difficult या कष्ट करूनी to realize अनुभव करियो the consequence of situation कार्यर फलाफल in which an organized group has no management at all. जोंठी कौन सी आदौ हूँ मैनेजमेंट हो नहीं सेठिकार सिचुएसन जड़े रियलाइज कर कौन यह डिफिकल्ट हो नहीं क्या. मैनेजमेंट इज एसेंशियल गुरुत्वपूर्ण अटे टू डायरेक्ट एंड कोऑर्डिनेट एक्टिविटीज ऑफ द ग्रुप टू अचीव ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स. मैनेजमेंट इज एसेंशियल गुरुत्वपूर्ण अटे कौन पे ना टू डायरेक्ट करवा एंड कोऑर्डिनेट भल संबंध रखा द एक्टिविटीज कार्य ऑफ द ग्रुप टू अचीव ऑर्गेनाइजेशनल गोल को हासिल करने. मैनेजमेंट ब्रिंग्स ह्यूमन एंड मटेरियल रिसोर्सेस. मैनेजमेंट कौन आनी दे था ना मैनेजमेंट ब्रिंग्स ह्यूमन एंड मटेरियल रिसोर्सेस मानव एवं पदार्थ रो संबल आनी दे था टुगेदर एकाठी करें एंड मोटिवेट्स पीपुल लोक मानू मोटिवेट करें फॉर रिचिंग डिजायर्ड गोल्स. इच्छा आमर इच्छा थी जो गोल रे पहुँचापी साहय करें. मैनेजमेंट इज ए यूनिवर्सल प्रोसेस. मैनेजमेंट कौन ना मैनेजमेंट गोटे यूनिवर्सल प्रोसेस माने सबुआड़े से पद्धति चलो इन ऑल ऑर्गेनाइज्ड सोशल एंड इकोनॉमिक एक्टिविटीज. समस्त ऑर्गेनाइज्ड सोशल समस्त संगठन कौन सोशल सामाजिक संगठन किंबा इकोनॉमिकल अर्थनैतिक एक्टिविटी ये कौन यूनिवर्सल प्रोसेस होची अटे सबुआड़े आवश्यक हम. whenever there is human activity there is management. जो कि ह्यूमन हेटी मनुष्यर एक्टिविटीटा कौन होता है ना हूँ देयर इज मैनेजमेंट होता है. से मैनेजमेंट करियो गोटे ऑर्गेनाइजेशनल एक्टिविटी. इन आवर रियल लाइफ ऑल्सो वी सी दैट एवरी एक्टिविटी वी अंडरटेक. आम रियल लाइफ रे आमे देखी था जे समस्त एक्टिविटी वी अंडरटेक करि थाउ इन्वॉल्व्स एन एलिमेंट दैट एंश्योर निश्चित था कोऑर्डिनेशन एंड कोहेसिवनेस भल संबंध रखा टू दैट एक्टिविटीज से एक्टिविटी भल संबंध रखा विदाउट व्हिच आवर जहाँकि व्हिच आवर एक्ट्स would be unproductive and ineffective. जहाँकि एक्टिविटीटा विदाउट बिना which our acts would be unproductive. जहाँकि बिना आमर एक्टिविटीटा कौन हम एक्टटा कौन हम कार्यटा अनप्रोडक्टिव. which our acts would be unproductive ineffective. यार अर्थ बिना मैनेजमेंट रे आमर एक्टिविटी अनप्रोडक्टिव हम इनइफेक्टिव भी हम. मीनिंग ऑफ मैनेजमेंट रो अर्थ कौन ना मैनेजमेंट इज ए प्रोसेस ऑफ
allocating human and economic resources of the organization through managerial function. Management is a process ଗୋଟେ ପଦ୍ଧତି of allocating human and economic resources. allocating କ'ଣ ବଣ୍ଟନ କରିବ ନା ମାନବିକ ଆଉ ହେଉଛି ଅର୍ଥନୈତିକ ସମ୍ବଳକୁ ବଣ୍ଟନ କରିବ of the organization ସଂଗଠନରେ through managerial function ଦ୍ୱାରା managerial କାର୍ଯ୍ୟ ଦ୍ୱାରା such as managerial function କ'ଣ such as planning, organizing, staffing, directing and controlling for the purpose of achieving stated objective. ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କ'ଣ ରଖିବ ନା କିଛି ହାସଲ କରିବ stated objectives କିଛି ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ତାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କ'ଣ ରଖିବ ନା ସେ ହେଉଛି ଉପସ୍ଥିତ ତାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟକୁ ହାସଲ କରିବ. All business organizations such as sole proprietorship, partnership, joint stock company, corporate organization, public sector enterprises require करथांती आवश्यक करथांती मैनेजमेंट टू कैरी ऑन बिजनेस को कैरी करिया पई कैरी ऑन बिजनेस एक्टिविटी कैरी करिया पई. Other organizations such as hospital, educational institutes, clubs, NOGs also require आवश्यक करथांती कौन ना प्रॉपर मैनेजमेंट आवश्यक करथांती टू रन देयर एक्टिविटीज इफेक्टिवली सेमानकर एक्टिविटी तांकर कार्य हॉस्पिटल एजुकेशनल एतार सब प्रॉपर मैनेजमेंट सहित रनिंग होगा लगी इफेक्टिवली भावे एमाने भी मैनेजमेंट को आवश्यक करथांती. बोथ प्रॉफिट अर्निंग ऑर्गेनाइजेशन एंड नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन इक्वाली रिक्वायर मैनेजमेंट आवश्यक करथांती. जार प्रॉफिट होउची माने रोजगार करिवार अर्निंग रे होउची ऑर्गेनाइजेशन ले किंबा जार नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो ऑर्गेनाइजेशन नॉन प्रॉफिट हो नहीं इक्वाली बोथ आर रिक्वायर आवश्यक करथांती मैनेजमेंट आवश्यक करथांती फॉर रनिंग देयर एक्टिविटी सेमानकर एक्टिविटी को रनिंग करिया पई इन ए बेटर वे गोटे भल कंडीशन ले. द सक्सेस और फेलुअर ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन गोटे संगठन लो सक्सेस और फेलुअर मे ग्रेटली इन्फ्लुएंस प्रभाव पकाई थाए काहाकू ना बाय द एक्सपर्टाइज ऑफ मैनेजमेंट इट हैज ताने फेलुअर गोटे ऑर्गेनाइजेशन फेलुअर सक्सेस कापरे होची इन्फ्लुएंस करि थाए ना ग्रेटली इन्फ्लुएंस्ड बाय द एक्सपर्टाइज आशा कर जाउथा मैनेजमेंट इट हैज जे के इतरे थिबो मैनेजमेंट करथुबो तापरे आशा कर जाय थाए.